जी वेलकम बैक। हमारा जो है वो टेस्ट जारी है। इस वक्त जो है वो किड्स हमारे पास हैं, जिसके अंदर सबसे पहले जो है मोहिब गनी हमारे पास मौजूद है। 7th क्लास का स्टूडेंट है, 13 साल इसकी एज है। ये जो है वो अपना पहला टेस्ट जो कि FJDK पर मबनी है, पहला टेस्ट जो है मोहिब दे रहा है। मोहिब रेडी है बेटा? ठीक है, शाबाश। FJ के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। FJDK के ऊपर बोर्ड आपके सामने आ गया है। जैसे ही आप तैयार हो, रेडी हो लिखना, 1 मिनट रुक जाएं। मैं यहाँ पर नॉर्मल से बदल के लॉन्ग पे आ गया हूँ। ठीक है बेटा, स्टार्ट करें, लिखना शुरू कर दें। शाबाश। क्या हुआ? अच्छा, ऐसा आपकी फोटो तो क्लास में होगी? बिल्कुल नहीं होगी। कहाँ तक पहुँचे हो गए? अच्छा, कोई नहीं, कल से मैं आप शुरू करवाऊँगा। ये टेस्ट क्लियर हो जाएगा ना, सारे बच्चों को मैं आप शुरू करवाऊँगा। जस्ट सारे बच्चे हुए मेरा एफी नहीं है। शाबाश शाबाश मोहिब, थोड़ा सा रह गया है, खींच दो इसको भी। हाँ, शाबाश शाबाश। यस, वेरी गुड। 31 वर्ड पर मिनट, लेकिन एक गलती। ज़ाहिर है 30 जो है फिर नंबर आपको मिले, क्योंकि एक गलती का 1 नंबर आपका जो है वो माइनस हो चुका है। लेकिन वेरी गुड, आपकी जो है वो स्पीड फिर भी रीजनेबल है। ठीक है जी, मोहिब का भी टेस्ट हमारे पास यहाँ पे हो चुका है। थैंक यू मोहिब, आप अब जा सकते हैं। इसके बाद